हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि एचपी हाई कोर्ट के लिए आप टाइपिंग टेस्ट की तैयारी घर बैठे कैसे कर सकते हो। एचपी हाई कोर्ट ही नहीं और भी बहुत सारे एग्जाम होते हैं जिसमें टाइपिंग टेस्ट की रिक्वायरमेंट होती है। तो आज हम उन सभी एग्जाम्स के बारे में देखेंगे कि कैसे आप घर बैठे टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कर सकते हो। तो सबसे पहले हमारे हिमाचल प्रदेश के हाई कोर्ट में जो क्लर्क के एग्ज़ाम हुआ था उसमें दो तरह की लैंग्वेज का यूज़ होगा टाइपिंग के लिए, एक तो हिंदी में, दूसरा इंग्लिश में। हिंदी के लिए आपको 25 वर्ड्स पर मिनट की स्पीड चाहिए और इंग्लिश के लिए 30 वर्ड पर मिनट की स्पीड चाहिए। और यहाँ पे हाई कोर्ट की वेबसाइट पे दिया हुआ है कि हिंदी के लिए कौन से फ़ॉन्ट की रिक्वायरमेंट है। तो हिंदी फ़ॉन्ट क्रूटी डेव 10 विल बी प्रोवाइडेड। ठीक है, क्रूटी डेव 10 में आपकी टाइपिंग होगी और इंग्लिश का तो नॉर्मल जो होता है उसी में होगी। और सबसे पहले आपको क्या करना है, हिंदी के ये टाइपिंग करने के लिए आपको एक टाइपिंग ट्यूटर की रिक्वायरमेंट होती है। तो अपने ब्राउज़र में जाना है और सर्च करना है कि हिंदी टाइपिंग क्रूटी डेव 10 टाइपिंग मास्टर डाउनलोड। जैसे ही आप इसको सर्च करोगे और रन करोगे तो आपके पास कुछ इस तरह से विंडो ओपन होगी। और जो सबसे पहले वाला लिंक है हिंदी टाइपिंग मास्टर डाउनलोड, आपने इस पर क्लिक कर देना। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके पास नेक्स्ट विंडो जो ओपन होगी तो इस तरह से कुछ विंडो आएगी। तो इसमें यहाँ पे डाउनलोड टाइपिंग मास्टर 6.2 MB का एक ऑप्शन है, तो इस पर आपने क्लिक कर देना। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ये डाउनलोड होगा आपने इसको डाउनलोड कर लेना है, एक्सट्रैक्ट कर लेना है और अपने पीसी पे इंस्टॉल कर देना है। जैसे ही आप इसको इंस्टॉल करोगे और रन करोगे तो हिंदी में आपके पास कुछ इस तरह से एक विंडो ओपन हो जाएगी। जैसे तो ये हमारा हिंदी टाइपिंग ट्यूटर है और इसमें अलग अलग लेसन दिए हुए हैं, लेसन 1 से लेके लेसन 10, अध्याय 1 2 3 से लेके अध्याय 10 तक दिए हुए हैं। अगर आप बिल्कुल ही बिगनर हो तो आप अध्याय 1 से शुरू कर सकते हो, अध्याय 1। और यहाँ पे बताया है 1.1 1.2 1.3। 1.1 पे कुछ वर्ड दिए हुए हैं, हो, की और री, इनकी प्रैक्टिस हो जाएगी। और 1.2 पे यो, सौ और यों की प्रैक्टिस हो जाएगी और शब्द अभ्यास में आएगी, जो सारे वर्ड है इंटीग्रेट होके आएंगे। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा कि मेरे को ये 4 वर्ड ही सीखने हैं। ठीक है, इस पर प्रेस किया तो इस तरह से कुछ विंडो ओपन हो जाएगी। टाइपिंग शुरू करने के लिए स्पेस का बटन। ठीक है, तो यहाँ पे बताया हुआ है कि जैसे को प्रेस करने के लिए आपको डी का यूज़ करना होता है। ठीक है, और इस तरह से ये इसमें आपके पास ये वाली जो होम रो है इसकी पूरी प्रैक्टिस हो जाएगी ये वाले लेसन में। और जैसे ये लेसन कंप्लीट हो जाता है तो आपने अगला अध्याय जो है इस पर क्लिक कर देना है। अगला अध्याय पे जाने से पहले जैसे ये सारा आप एक बार कंप्लीट कर लेते हो तो आपके पास एक समरी आ जाती है जिसमें ये बताता है कि आपकी कितनी मिस्टेक्स हुई है, आपकी वर्ड पर मिनट की स्पीड कितनी है हिंदी में। ठीक है, जैसे ही आपका ये सारे लेसन कंप्लीट हो जाते हैं तो आप एंड में एक और मतलब 10th अध्याय भी है जिसमें कि एक पूरा निबंध दिया हुआ है। ठीक है, एक निबंध नहीं है, यहाँ पे बहुत सारे निबंध दिए हुए हैं, तो इनमें से आप कोई भी चूज कर सकते हो। ठीक, और प्रैक्टिस कर सकते हो। इस तरह से आपको हिंदी में इनिशियली तो बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगी हिंदी में टाइपिंग करने के लिए, लेकिन धीरे धीरे जो है इससे आपकी स्पीड जो है इम्प्रूव हो जाएगी। ये तो हिंदी के लिए रहा है। इंग्लिश के लिए सिमिलरली, इंग्लिश के लिए आपको एक टाइपिंग ट्यूटर की रिक्वायरमेंट होती है। तो सबसे पहले इंग्लिश टाइपिंग मास्टर डाउनलोड पीसी अपने ब्राउज़र पे सर्च करना है। जैसे आप सर्च करोगे सबसे पहली जो ऑप्शन आई डाउनलोड टाइपिंग मास्टर 11, इस पर क्लिक कर देना। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके पास एक नई विंडो ओपन होगी इस तरह से और आपने जो है डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करोगे तो ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे डाउनलोड होगा आपने इसको एक्सट्रैक्ट कर लेना है और अपने पीसी पे इंस्टॉल कर देना है। जैसे आप इंस्टॉल करोगे और ओपन करोगे तो आपके पास कुछ इस तरह से विंडो ओपन होगी। तो ये हमारा टाइपिंग मास्टर है इंग्लिश के लिए। इसमें भी डिफरेंट डिफरेंट लेसन दिए हुए हैं, जैसे कि यहाँ पे दिए हुए हैं कुछ कुछ लेसन। तो मैं क्लिक करता हूँ हिस्ट्री ऑफ फोटोग्राफी और ड्यूरेशन यहाँ पे दी हुई है कि कितने टाइम तक आप प्रैक्टिस करना चाहते हो। मैं 1 मिनट के लिए करना चाहता हूँ। और यहाँ पे दिया हुआ है कि स्टार्ट टेस्ट। ठीक है, जैसे मैं स्टार्ट टेस्ट करूँगा तो इस तरह से कुछ विंडो ओपन हो जाएगी और मैं यहाँ से जो है स्टार्ट कर सकता हूँ। यहाँ पे टाइम भी रन कर रहा है। ठीक है, 1 मिनट के बाद ये ऑटोमेटिकली जो है बंद हो जाएगा और पूरी समरी दिखा देगा कि मेरी कितनी मिस्टेक्स हुई है टाइपिंग में और मेरी वर्ड पर मिनट की स्पीड कितनी रही है। इस तरह से आप इंग्लिश में भी अपनी प्रैक्टिस कर सकते हो और अपनी टाइपिंग को इंक्रीज कर सकते हो।